Okay जी, now we will discuss about the topic number 16.6 about conservation of nature। कि नेचर जो है इसको कंजर्व किस तरह किया जाता है। कंजर्वेशन ऑफ नेचर का मतलब ये है कि कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, कि जो हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज हैं इनकी कंजर्वेशन, इनको किस तरह से यानी बचाया जा सकता है। अब अगर हम देखें तो हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं इस टाइम पे वो हमारे पास दो किस्म के होते हैं, जिसमें अगर हम फर्स्टली बात करें तो हमारे पास होते हैं रीन्यूएबल रिसोर्सेज। इसी के साथ जो सेकंड हमारे पास वो है नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज। तो ये दो तरह के हमारे पास रिसोर्सेज हैं, जिसमें फर्स्ट कैटेगरी में है रिन्यूएबल रिसोर्सेज और जो सेकंड है वो है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। अगर हम रिन्यूएबल रिसोर्सेज की बात करें तो जिसमें मेनली हमारे पास हवा वगैरह, लाइक अगर हम मिसाल ले लें हवा की, तो जो एयर है हम इसको फर्दर रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। जबकि अगर हम नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज की बात करें जिसमें मेनली हमारे पास जो फॉसिल फ्यूल्स वगैरह, मिनरल्स वगैरह, तो ये नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज हैं। अगर इनकी डिप्लेशन हो जाए तो फिर हम इनको दोबारा जो है वो पैदा नहीं कर सकते, दोबारा इनको रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। तो रीन्यूएबल रिसोर्सेज जो है यानी कि ये एयर वगैरह अगर हम इसकी बात करें तो ये रिप्रोड्यूस किया जा सकता है। जबकि नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज जिसमें हमारे पास मेनली फॉसिल फ्यूल्स वगैरह, ठीक है, जैसे पहले बात की, और इसके साथ साथ हमारे पास और भी बहुत से ऐसे मिनरल्स वगैरह जो एज ए रिसोर्सेज के तौर पर यूज़ होते हैं, जो नॉन रीन्यूएबल होते हैं, और नॉन रीन्यूएबल को हम यानी दोबारा रीन्यू नहीं कर सकते। तो अब कंजर्वेशन करनी है नेचुरल रिसोर्सेज की। लाइक अगर हम बात करें तो नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज की बात करें तो टुडे लाइफ जो है वो टोटली अगर हम बात करें तो वो डिपेंडेंट है इन रिसोर्सेज के ऊपर। जैसे अगर हम बात करें मिनरल्स वगैरह की, ठीक है, हम फूड का यूज़ करते हैं, ठीक है, डिफरेंट पर्पजेज़ के लिए, और इसके बाद फॉसिल फ्यूल का बहुत यानी इस्तेमाल होता है। तो लाइफ जो है वो, आज की जो लाइफ है वो इन पर जो है वो डिपेंड कर रही है। अब अगर इनकी डिप्लेशन होती जाए तो क्योंकि दोबारा रीन्यू तो हो नहीं सकते, तो फिर यह है कि एक खतरा सा पैदा हो जाता है कि अब हमारे पास जो ये रिसोर्सेज हैं ये ख़त्म हो जाएंगे बिल्कुल। तो फिर जो लाइफ है उसका भी डिपेंड करना यानी सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आज का जो दौर है वो टोटली जो है वो यानी जो नॉन रीन्यूएबल हमारे पास रिसोर्सेज हैं इनके ऊपर यानी रहता है। तो इसी को यानी हमने कंजर्व करना है कि किस तरह से हम जिन रिसोर्सेज को यूज़ करके भी बचा सकते हैं, ठीक है ना, कि हम किस तरह से इनका इस्तेमाल करें ताकि हमारे पास जो ये रिसोर्सेज हैं, जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, ये हमारे पास मेंटेन रहें, मौजूद रहें, ठीक है, ये इनकी डिप्लेशन ना हो, ठीक है, कि ख़ात्मा हो जाए तो फिर जाहिर सी बात है, पहले भी बात की कि हम इनको रीन्यू नहीं कर सकते। तो इसके लिए एक प्रिंसिपल जो है वो यूज़ होता है, ठीक है, इनको कंजर्व करने के लिए, इन सारे नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए एक प्रिंसिपल जो है वो यूज होता है जिसको नाम दिया जाता है द 3R। ये जो है ये एक प्रिंसिपल है जो यूज़ किया जाता है कंजर्व करने के लिए नेचुरल रिसोर्सेज को, कि हमारे पास जो कुदरती ज़ख़ीरे हैं, ये ज़ख़ायर, ठीक है ना, उनको जो है वो कंजर्व करने के लिए जो है वो नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व करने के लिए ये एक प्रिंसिपल है जो यूज़ होता है। इसमें द 3R, ठीक है ना, एक होता है हमारे पास R1, एक होता है हमारे पास R2 और एक होता है हमारे पास R3। एक एडिशनल भी होता है जिसे बोलते हैं R4। हम कह सकते हैं R4, पर वो इसके अंदर यानी अकाउंट नहीं होता। जो मेन प्रिंसिपल है वो 3R है, ठीक है, जिसमें R1, R2, R3। अब जो R1 है ये प्रोसेस होता है रिड्यूस का, यानी रिड्यूस करना किसी चीज़ को। जो R2 का प्रोसेस है ये होता है रीयूज़, दोबारा इस्तेमाल। और R3 का जो प्रोसेस है ये होता है रिसाइकल का, रिसाइकल। ठीक हो गया, ये हमारे पास हो गए 3R, ठीक है, यानी कि जो प्रिंसिपल था 3R। इसमें हमारे पास R1, R2 एंड R3। R1 जो था ये प्रोसेस था रिड्यूस का, R2 जो प्रोसेस था ये था रीयूज़ का, और जो R3 था ये था रिसाइकल। यहाँ पे जो एक एडिशनल सा लिखा है R4, ये जो है ये रेफर करता है रीफॉरेस्ट को, रीफॉरेस्ट, ठीक है। मेनली हम इसको अलग ही रखते हैं, पर जो मेन एक्चुअल फार्मूला है वो ये 3R का है, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले हम रिड्यूस की बात करें। देखें, जो चीज़ हमें हमारी ज़रूरत पूरी कर दी जिस चीज़ ने, और फिर वो चीज़
बच गई तो हमें उसे ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि उसे हमें सेव कर लेना चाहिए, ठीक है। लाइक जैसे अगर हम बात करें इलेक्ट्रिसिटी वगैरह की, तो एक्स्ट्रा हमें जो अपने होम्स वगैरह जहाँ पे जिस रूम में हम नहीं बैठे हुए, ठीक है, वहाँ की हमें जो लाइट्स वगैरह या फैंस वगैरह उनको ऑफ रखना चाहिए, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी को हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो कंजर्व करना चाहिए। इसके बाद अगर हम देखें तो और भी जैसे फूड है, ठीक है। अब जो फूड हमारे यूज़ में इस वक्त नहीं है, ठीक है, पर वो अनयूज़ है, ठीक है ना, कि हमारे यूज़ में भी नहीं है और वो अनयूज़ है, उसको इस्तेमाल नहीं किया गया, तो उसे गरीब लोगों को दे देना चाहिए ताकि वो ज़ाया ना हो। इसी तरह अगर हम बात करें कि वाटर की, तो वाटर के भी जो रिसोर्सेज हैं वो बहुत कम लिमिटेड रह गए हैं, ठीक है। तो उसको भी किस तरह से यानी हम कंजर्व कर सकते हैं कि एक्स्ट्रा टैप्स जो ओपन है, ठीक है, उनको हम यानी ऑफ़ करें, उनको बंद करें, ठीक है। इसके बाद जो हम शॉवर वगैरह यूज़ करते हैं, ठीक है, इनका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि एक बुकेट का जो है इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे जो वाटर है उसका जो यानी कि ये करें कि वाटर जो है वो ज़ाया ना हो, ज़्यादा से ज़्यादा पानी की जो कमी है वो फिर इससे ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। तो हमें वाटर जो है इसको कंजर्व करना है ताकि इसका जो लेवल है वो एक मेंटेन रहे। ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाए तो फिर ज़ाहिर सी बात है पानी की कमी हो जाती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो ट्रांसपोर्ट वगैरह, ठीक है ना, तो ट्रांसपोर्ट के लिए हमें जो बसेस हैं इनका इस्तेमाल करना चाहिए। इसके वे टू इंडिविजुअल की अगर हम बात करें तो इसकी वजह भी होगा कि हमारा जो यानी पेट्रोल वगैरह है वो भी सेव रहेगा, ठीक है, कि कम पेट्रोल जो है वो इस्तेमाल होगा। अगर हम इंडिविजुअली इस्तेमाल कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है उतना ही ज़्यादा पेट्रोल यूज़ होगा और उसकी कमी में इजाफा होता जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से यानी कि हम हर चीज़ को यानी कि उसका एक हद तक इस्तेमाल करके हम उसको यानी सेव कर सकते हैं। ये रिड्यूस। रीयूज़ का होता है कि हमने एक चीज़ को अगेन एंड अगेन जो है यूज़ करना है, यानी कि अगर हमारी एक चीज़ इस्तेमाल में आ गई है, ठीक है, अब उसका हमारे से कोई यानी उसका हमारे इस्तेमाल में नहीं है, हम उसको किसी और पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर लें, यानी कि अगेन एंड अगेन हम उस चीज़ का इस्तेमाल करें। जैसे ही हम बात करें प्लास्टिक्स वगैरह, पेपर्स वगैरह, ठीक है, तो इनको जो है वो हम दोबारा जो है वो यूज़ करें। अब होता ये है कि अगर हम किसी भी चीज़ को एक बार यूज़ करके उसको यानी वेस्ट कर देते हैं तो वो सॉलिड वेस्ट पॉल्यूशन जो है वो बढ़ जाता है। तो अगर हम किसी भी चीज़ को यानी पेपर वगैरह, प्लास्टिक वगैरह जो भी चीज़ें हैं, अगर हम इनको दोबारा अगेन एंड अगेन यूज़ करेंगे तो फिर ये होगा कि जो सॉलिड वेस्ट पॉल्यूशन है वो फैलने से बच जाएगा। अदरवाइज़ सॉलिड वेस्ट पॉल्यूशन जो है वो बढ़ता जाएगा। इसके बाद हमारे पास प्रोसेस है रिसाइकलिंग का। रिसाइकलिंग का प्रोसेस ये है कि हमने रिसाइकिल करना होता है। लाइक अगर हम बात करें जैसे पेपर्स वगैरह, ठीक है, इनकी भी रिसाइकलिंग की जा सकती है, ठीक है, कि दोबारा उसको इस्तेमाल में ले आएँ, ठीक है। जैसे मटेरियल सच एज पेपर, प्लास्टिक, ग्लास कैन बी रिसाइकल्ड। दिस डिक्रीज द वॉल्यूम ऑफ रिफ्यूज एंड हेल्प्स इन द कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है ना। अब एक इन्फॉर्मेशन के लिहाज से अगर हम देखें कि अगर हम रिसाइकलिंग ऑफ 1 टन ऑफ पेपर कैन सेव 17 ट्रीज। ये हमारे पास एक बॉक्स है, इसको लाजमी यानी साइड पे जो बॉक्स होते हैं उनको लाजमी डिस्कस करना चाहिए। तो ये जो इसने लिखा हुआ है कि 1 टन ऑफ पेपर, ठीक है ना, अगर 1 टन पेपर जो है अगर हम उनको रिसाइकल कर लें तो उससे जो 17 ट्रीज़ हैं हमारे पास वो बच सकते हैं, वो कंजर्व हो सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ अगर हम 1 टन पेपर को रिसाइकल करने की बजाय ज़ाया कर दें तो फिर जो 17 ट्रीज़ हैं वो हमारे पास कंजर्व नहीं रहेंगे, बल्कि वो भी साथ ही जो है वो यूज़ हो जाएंगे, ठीक है। तो हमें जो है वो हर लिहाज से जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं इनको कंजर्व करना है, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें तो हमारे पास एक एडिशनल R4 यानी रीफॉरेस्ट। तो रीफॉरेस्ट का मतलब है कि फॉरेस्ट लगाए जाएं, ठीक है। फॉरेस्ट जाहिर सी बात है, फॉरेस्ट में हम ट्रीज़ वगैरह की जो प्रोडक्शन है उसको इन्हांस करते हैं, ठीक है। अब ट्रीज़ जो है वो क्या करते हैं कि हमारे इन्वायरमेंट को पोल्यूट होने से बचाते हैं, ठीक है, और हीट जो है उसको एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होने से बचाते हैं, ठीक है, हमारे इन्वायरमेंट को कूल डाउन करते हैं। तो ये इनका मेन काम है यहाँ पे। अब हमने देखना है प्लान्स फॉर द कंजर्वेशन ऑफ नेचर, के कंजर्वेशन नेचर को कंजर्व करने के लिए क्या क्या प्लान्स जो हैं वो किए गए। In grade 9 we have studied the projects and plans of Pakistan for the conservation of wildlife which is an important natural resource। जैसे अगर हम ग्रेड 9 की बात करें तो वहाँ पे भी हमने ये प्लान्स जो है वो कंजर्वेशन ऑफ नेचर के बारे में थोड़ा कुछ डिस्कस किया था कि वाइल्ड लाइफ जो है इसको किस तरह से यानी कंजर्व किया जा सकता है। तो डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो गवर्नमेंट जो है वो परफॉर्म करती है एट डिफरेंट टाइम। तो फर्स्टली अगर हम देखें तो हमारे पास 1992 में पाकिस्तान डेवलप्ड एंड द नेशनल कंजर्वेशन स्ट्रेटजी। तो ये एक पाकिस्तान नेशनल जो कंजर्वेशन स्ट्रेटजी है इसको बनाया गया किस लिए।
The main objectives of the strategy are conservation of natural resources and improved efficiency in the use of resources. कि किस तरह से जो हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज इनको हम कंजर्व कर सकते हैं और इनकी जो रिसोर्सेज की जो एफिशिएंसी है उसको हम किस तरह से यानी रीयूज़ कर सकते हैं. It also covers the policies for promoting efficiency and conservation of energy resources. कि अब जो एनर्जी रिसोर्सेज है, जिन रिसोर्सेज से हमें एनर्जी प्रोवाइड होती है उनको किस तरह से यानी कि हम उनकी एफिशिएंसी और उनकी जो पावर है उसको हम कंजर्व कर सकें. नेक्स्ट हमारे पास है द फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट हैज़ लॉन्च द नेशनल ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन पॉलिसी. इन्होंने जो है वो ये जो फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है इन्होंने वाटर की ड्रिंकिंग और सैनिटेशन जो हमारे पास एजेंसी वगैरह सारी इसको दिया पॉलिसी. इट फोकसेस ऑन द प्रोविजन ऑफ क्लीन ड्रिंकिंग वाटर टू इंटायर पोल्यूशन एंड द कंजर्वेशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज. इन्होंने यानी कि जो वाटर के रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर बहुत वर्क किया कि वाटर को किस तरह से यानी कि कंजर्व किया जा सकता है. ठीक है. वाटर प्योरिफिकेशन प्लांट्स आर बीइंग इंस्टॉल्ड ऑल ओवर द कंट्री. कि जो वाटर प्योरिफिकेशन प्लांट्स हैं जैसे फ़िल्टर वगैरह ये ऑल ओवर द कंट्री यानी कंट्री में हर सिटी में हर एरिया में जगह जगह पे लगाए जाएं ताकि जो वाटर है उसकी प्योरिफिकेशन की जा सके. 2006, the UNDP launched the project Mass Awareness for Water Conservation and Management. The objectives of the project was to launch a comprehensive awareness campaign for the conservation and management of water resources in Pakistan. इधर भी यानी ये भी एक ऐसा यानी कि महकमा था जिसने यानी कि काम किया वाटर के जो रिसोर्सेज हैं इनको कंजर्व करने के लिए. ठीक है. अब अगर हम बात करें तो वाटर की रिसोर्सेज की बात कर लें तो पहले जो था वो वाटर जो था वो जो हमारी अर्थ है उसकी अपर लेयर में मौजूद था. अब जो है वो बहुत ज़्यादा डीप जाता जा रहा है यानी नीचे की तरफ जो है वो डीपली जो है वो मूव करता जा रहा है सिर्फ इस वजह से कि एक्सेसिव यूज़ ऑफ वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा है हमारी कंट्रीज़ में, जिसकी वजह से जो पानी है उसकी जो मिकदार है क्वांटिटी है वो यानी कम होती जा रही है. ठीक है. तो एक वक्त ऐसा भी आ सकता है कि पानी जो है वो बिल्कुल जो है वो ख़त्म हो सकता है. ठीक है. यानी कि अगर हम एक मिसाल से बात कर लें कि हमारे पास अगर 3% जो है वो वाटर था पीने के लिए, ठीक है ना, अब वो सिर्फ 1% रह गया, बल्कि उससे भी जो है वो माइनर उसका यानी अमाउंट जो है वो चलती जा रही है. तो सिर्फ हमारी अपनी वजह से, ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से. The organization Scope Society for Conservation and Protection of Environment works with government for mass awareness and research for the conservation of natural resources in Pakistan. ठीक है. इधर भी यानी कि हर लिहाज से जो इदारा एक बनाया गया ताकि वो जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं पाकिस्तान में डिफरेंट कंट्रीज़ में उनको यानी कंजर्व करे. The WWF old name is World Wildlife Fund but now it is called World Wide Fund for Nature is working on many projects related to the conservation of nature. कि ये भी एक ऐसा इदारा था WWF जिसके और भी नाम दे दिए गए. तो इसने भी यानी कि जो नेचर के जो यानी रिसोर्सेज हैं इनको कंजर्व करने में बहुत अहम रोल प्ले किया. तो इसका यानी इम्पोर्टेंट कोलैबोरेशन थी कि गवर्नमेंट ने यानी कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसने इनमें क्या क्या काम किया. तो जिसमें हम पॉइंट्स वाइज देखते हैं. इम्प्रूविंग सब वाटर शेड मैनेजमेंट एंड इन्वायरमेंटल अवेयरनेस अराउंड अयूबिया नेशनल पार्क. कि जो अयूबिया में जो अयूबिया नेशनल पार्क है उसके अराउंड जो है वो वाटर के जो रिसोर्सेज हैं उनको यानी एक बेटर पोजीशन दी जाए. ठीक है. और उसके खिलाफ उसके मुतालिक जो है वो अवेयरनेस दी जाए ताकि इसको किस तरह से यानी हम कंजर्व कर सकते हैं. Plantation of the trees of Jatropha and mangroves at district ठट्टा सिंध. ठीक है. यानी कि हर लिहाज से जो है वो प्लांटेशन की जाए वाटर रिसोर्सेज वगैरह की. ठीक है. कि वाटर को मेनली जो है वो कंजर्व किस तरह से यानी किया जा सकता है. डिस्ट्रिक्ट वाइज फॉरेस्ट कवर असेसमेंट ऑफ पाकिस्तान. सेविंग वेटलैंड स्काई हाई प्रोग्राम फॉर द कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट ऑफ हाई एल्टीट्यूड वेटलैंड्स. यानी कि ऐसा इलाके जो बहुत ज़्यादा यानी हाई एल्टीट्यूड पे हैं. ठीक है. यानी जो मेनली माउंटेन्स एरियाज जो होते हैं. ठीक है. इनमें जो है वो किस तरह से जो हमारी लाइफ है और जो वाटर वगैरह है इसको हम कंजर्व कर सकते हैं. ठीक है. ज़ाया होने से बचा सकते हैं. इंडस बेसिन वाटर सिक्योरिटी प्रोजेक्ट to protect the water flow needed for the maintenance of river ecosystem and for the benefit of nearby areas. तो ये भी एक ऐसा प्रोजेक्ट था जिसमें यानी कि मेनली जो वाटर की कंजर्वेशन है और जो नियर बाई एरियाज़ में जो वाटर के रिसोर्सेज हैं और किस तरह से यानी कि हम जो लाइफ है उसको इस तरीके से जो है वो कंजर्व कर सकते हैं, बचा सकते हैं ज़ाया होने से. उसके बाद रीजनल क्लाइमेट रिस्क रिडक्शन इन हिमालयाज़. ठीक है.
तो ये जो है ये हमारे पास सारे उसके यानी ऑब्जेक्टिव्स थे, ठीक है, जिसको हमने यानी डिस्कस कर लिया। तो ये हमारे पास एक कंप्लीट था कि किस तरह से हम अपनी नेचर को जो है वो कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है, कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो किस तरह से हम उनको बचा सकते हैं फॉर फर्दर यूज़, ठीक है ना। क्योंकि जनरेशन टू जनरेशन अगर हम बात करें तो रिसोर्सेज में जो है वो हमारे पास ऑलरेडी लिमिटेड मौजूद हैं, ठीक है। तो आने वाली जनरेशन के लिए भी हमें ज़ाहिर सी बात है कुछ जो रिसोर्सेज हैं उनको बचा कर रखना है, ठीक है। तो ये सारे हमारे पास जो है वो एक रूल्स थे, एक प्रोसेसेस थे जिनके ज़रिए हम जो नेचर है उसको कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है, ज़ाया होने से उसको बचा सकते हैं, लाइफ को ज़ाया होने से इस तरीके के ज़रिए हम बचा सकते हैं। ओके, थैंक्स।